यार भैया जरा एक प्लेट मस्त पानी पूरी लगाना। अरे लगा तो हम देंगे ही मैडम, लेकिन तीखी पानी पूरी 5% और मीठी पानी पूरी 18%। डॉक्टर साहब वो कुछ टेस्ट कराने थे। श्योर मैडम, लेकिन मैं आपको बता दूं यूरिन टेस्ट 5%, लेकिन डायबिटिक यूरिन टेस्ट 18%। भैया एक जरा कुल्हड़ वाली बढ़िया चाय लगाना। मैम बिना चीनी की चाय 5% और चीनी वाली चाय 18%। हे भगवान थोड़ी खुशियाँ, पैसा और सब्र दे दो। बेटा खुशियाँ 5%, सब्र 18%। सब्र का 18% क्यों? क्योंकि सब्र का फल मीठा होता है।